हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे WWE हिंदी इम्पायर चैनल पे। रोमन रेंग्स को बिग डॉग क्यों कहा जाता है? रोमन रेंग्स का निक नेम WWE ने बिग डॉग क्यों रखा है? क्या होता है बिग डॉग का मतलब? हमारे इंडिया में तो बिग डॉग का मतलब बहुत ही गंदा होता है। तो आइए और जानते हैं कि रोमन रेंग्स को बिग डॉग क्यों कहा जाता है और बिग डॉग का मतलब असली में क्या होता है। हमें रोमन रेंग्स को बिग डॉग क्यों कहा जाता है, इससे पहले समझना पड़ेगा कि यूएसए में या ऑल ओवर द वर्ल्ड असली में बिग डॉग का मतलब क्या होता है। बिग डॉग का मतलब होता है वो इंसान जो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो, सबसे ज़्यादा पावरफुल पर्सन हो और एक किसी ऑर्गेनाइजेशन का टॉप हेड हो। यानी कि रोमन रेंग्स इस वक्त WWE के अकॉर्डिंग सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट सुपरस्टार हैं, सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग सुपरस्टार हैं और वो इस ऑर्गेनाइजेशन यानी कि WWE के सुपरस्टार्स में सबसे ज़्यादा बड़े सुपरस्टार हैं। तो WWE ने उनको खुद ऐसा एक निकनेम दिया है, द बिग डॉग, यानी कि सबसे बड़ा सुपरस्टार, ना कि कोई गलत चीज़। इसलिए रोमन रेंग्स को द बिग डॉग कहना बिल्कुल भी गलत नहीं है। रीज़न नंबर 2, रोमन रेंग्स को बिग डॉग क्यों कहा जाता है, इसका एक और रीज़न है कि अगर किसी भी सुपरस्टार को अब एक टॉप लेवल का सुपरस्टार बनना है तो उसके सामने एक स्टैंडर्ड, एक बेंचमार्क, एक ऐसा सुपरस्टार WWE ने रख दिया है कि जिसकी कंपैरिजन हमेशा तुमसे होगी। अगर किसी भी सुपरस्टार को रोमन रेंग्स जैसा सुपरस्टार बनना होगा तो उसको रोमन रेंग्स को हराना पड़ेगा, यानी कि उस सुपरस्टार को जो WWE का सबसे इम्पोर्टेंट, पावरफुल और सबसे हेड यानी कि सबसे बड़ा सुपरस्टार है। तो इसलिए रोमन रेंग्स को द बिग डॉग कहा जाता है, क्योंकि रोमन रेंग्स हैं WWE के सबसे बड़े सुपरस्टार। हमारी इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। हमारे चैनल को कीजिए सब्सक्राइब, हमारी वीडियो कीजिए लाइक एंड शेयर। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।